अब जैसे देखो मैं 89 85 के अंदर आई गेस अभी से विंड की आवाज़ आनी शुरू हो गई होगी। पक्किंग ही नहीं है पक्किंग। ये GP Pro यूनिट बाय गोलू फोटोस 5000 का इतना अच्छा डिब्बा है ये। लग गई। हाय गाइस, गुड मॉर्निंग। आई होप एवरीबॉडी इज फाइन, डूइंग लवली, एंजॉयिंग लाइफ। सो भाई लोग, हम लोग पंगोट से वापस आ गए थे एंड आपने अभी टाइटल पढ़ लिया होगा। तो टाइटल इसी वजह से कि यार मैंने नया कैमरा तो ले लिया था, ऑडियो के लिए भी बहुत कोशिश करी कि ठीक हो जाए। अभी मैंने ऑनलाइन वीडियोस भी देखी तो मैंने एक अच्छा सा माइक भी खरीद लिया विच वॉज एक्सपेंसिव, बट उसके बाद भी मेरा ऑडियो का इशू रिजॉल्व नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? रीज़न ये है कि अपने को लगेगा अब एक मॉड्यूल, DJI का ऑफिशियल मॉड्यूल आता है एक, जिसकी खासियत ये होती है कि वो जो नॉइस होती है ना कैमरे में विंड की, वो कहीं ना कहीं बहुत रिड्यूस कर देता है। जैसे मैं लोअर स्पीड पे हूँ तो ठीक है, वायर इज समहाउ अटैच्ड तो वो इशू नहीं करता है, बट जहाँ मैं हल्का सा 80-90 टच किया या हवा बहुत तेज़ चल रही है, उस केस के अंदर बहुत ज़्यादा इशू होता है। वॉइस में ना बहुत ज़्यादा पट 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 आनी शुरू हो जाती है। तो अब एजेंडा ये है कि अपन लोग जा रहे हैं पहले लाजपत 2, लाजपत 2 से हम लोग लेंगे ना मॉड्यूल। अब ये भी होप है कि यार मिल जाए, क्योंकि वो ऑनलाइन तो नहीं मिल रहा है, ऑनलाइन कॉपी मिल रहा है या कहीं अमेजोन और एज सच साइट्स पे नहीं मिल रहा है, वो थर्ड पार्टी साइट्स पे मिल रहा है। सो मैंने कहा यार जब लाजपत 2 में मिलता ही है, कैमरा मार्केट है, तो अभी मैं वहाँ जा रहा हूँ। फिर उसके बाद नडी भाई को कॉन्ग्रेचुलेट करेंगे बिकॉज ही हैज हिट 50K एंड आई होप आप लोगों को वो सीरीज़ अच्छी लगी होगी पंगोट वाली। उसमें बहुत एफर्ट्स लगे टू बी ऑनेस्ट। अब जैसे देखो मैं 89 85 के अंदर आई गेस अभी से विंड की आवाज़ आनी शुरू हो गई होगी, बट जब मॉड्यूल ले लेंगे ना उसके अंदर ऐसा नहीं होगा। तो ले सी क्या रहता है। और जैसे मैं एक बार दिखा दूँ, ये देखो अभी जैसे मैंने 100 टच करा, नॉइज़ बहुत बढ़ गई। मैंने क्या मेरे को लगता है कि आप लोग को आवाज़ आ रही होगी मेरी, लेकिन अभी जैसे 130 है और 140 जाने वाला था, तो अब भी नहीं आई होगी आवाज़। विंड इतनी है, दुनियादार की चीज़ें हैं, वही वाली चीज़ है। कुछ दूर चलते ही जाम मिल गया। यार ये एक बात बताओ, ये 1 बजे कौन सा जाम होता? मैं 1 बजे निकलते सोचूं मुझे जाम ना मिले। ऑलमोस्ट रीच्ड। यहाँ से राइट लेंगे तो लाजपत 2। सो वेलकम टू लाजपत 2 गाइस। एक सेकेंड ना, अभी वेलकम करता हूँ मैं। सो वेलकम टू लाजपत 2 गाइस एंड अभी हम यहाँ से सबसे पहले जाएंगे फ्यूचर फॉरवर्ड, बिकॉज मैंने सुना यहाँ पे लगभग चीज़ें मिल ही जाती हैं। पक्किंग ही नहीं है पक्किंग, यहाँ लग रही है पक्किंग। तो यार मैंने पता करा था फ्यूचर फॉरवर्ड उन पे तो है नहीं, उन्होंने भी 10 दुकान छोड़ के ये दुकान बोली है। सर यहाँ पे उम्मीद लग रही है। उसका रीज़न ये है कि जब मैंने ऑनलाइन ढूंढा था तो GP Pro पे दिखा रहा था होम डिलीवरी। तो अब देखते हैं, यहाँ पे पूछते हैं है कि नहीं है। उम्मीद तो है मिल जाएगा। लेट्स सी। ये GP Pro यूनिट बाय गोलू फोटोस, ठीक है। लेट्स सी। ये कैमरा है, यहाँ लगता है माइक डॉक्टर। उम्मीद तो लग रही है मिल जाएगा। खुश हूँ कि बाहर आई, फाइनली मिल गया ये डॉक्टर। और 5200 का मिल रहा है एक बार। बाकी एक बार बिल करके डडी भाई के यहाँ जाके चेक करते हैं इसको कैसा रहता है। बहुत खुश हूँ भाई मैं। भाई अमेजिंग शॉप है यार, यहाँ पे सब कुछ है लिटरली, जो मुझे चाहिए होता है ना इलेक्ट्रॉनिक्स में, एवरीथिंग। जैसे ये यूजुअली ऑनलाइन मिलता है, शॉप से नहीं मिलता। ये है, ये तो मिल जाता है फिर भी। मतलब काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो नहीं मिलती है और भाई इधर हैं। बहुत बढ़िया शॉप है यार। सबसे बड़ी बात है यार इसका डॉक्टर मिल गया, डॉक्टर नहीं मिल रहा था इतने सारे। मैंने ऑनलाइन देख लिया था कि GP पे है, फिर मैं शॉप ढूंढता आ गया। मतलब उन लोगों ने सजेस्ट करा मेरे को, फ्यूचर फॉरवर्ड वालों ने बताया कि आप एक बार आके पता करो। फिर मैंने नाम पढ़ा, वो मतलब वो नहीं बताते तो फिर भी मैं ढूंढ ही लेता शॉप को। ये भाई ने मुझे बेचा फाइनली यार ये काम हो गया। देखते हैं इसको टेस्ट करके, होपफुली इसमें इशू ना हो। ये थी यार शॉप GP Pro जहाँ से मैंने सामान लिया है, और ये इस नज़ीर है लाजपत में जैसे उसके बगल में है, तो वहाँ से मैंने लिया है ये। अब इसका टेस्ट करेंगे, होपफुली यार इशू रिजॉल्व हो जाए।
ये 3.5 का माइक और लगेगा, भगवान ने चाहे तो वो मिल जाएगा, नहीं मिलेगा तो फिर वो मंगवाना पड़ेगा। खर्चे ख़त्म नहीं हो रहे यार, बाकी धूप बहुत हो गई है। हाथ में सब जल जाएंगे अब बाइक चला के। इट इज़ व्हाट इट इज़। खुशी बहुत हुआ है मैं, अगर मेरा इशू रिजॉल्व हो गया तो। निकल गए यार, बहुत धूप हो रही है और ये भाई ने झूला बना रखा है होंडा सिटी का। मैनी कंग्रेचुलेशंस। तो भाई लोग अनबॉक्स कर दिया, देख रहे हो, इतने 5000 का इतना सा डिब्बा है। लेकिन भाई प्रॉब्लम सॉल्व होनी चाहिए यार, 100 बात की एक बात। ये है मॉड्यूल जो भी लगेगा, और ये मेरा कैमरा है, ठीक है। तो कैमरे में सबसे पहले जो ये कवर है ना, ये कवर परमानेंटली हटाना पड़ेगा मुझे, अगर मुझे ये मॉड्यूल लगाना है तो कवर कैसे हटेगा वो सब मैं हटा के दिखाता हूँ एक बार, 2 सेकंड रुकना, ठीक है। कैमरा कवर से निकाल लिया है, सिंपल सी सिचुएशन है, इसको ऐसे खोलने का, ऐसे करने का, और इसको सीधा ऐसे पुल करने का ऊपर बाहर की तरफ, वो निकल गया है। अब हम लगाएंगे एडाप्टर को, फिर देखते हैं कैसा रहता है मामला, टेस्टिंग करके देखते हैं। माइक क्योंकि मैंने ले लिया है रोड का। भाई लोग ये देखो, ये लगा लिया है मैंने Osmo Action 4 का माइक एडाप्टर, ये रहा। बहुत सिंपल है, सिर्फ प्लग इन प्ले ऐसे निकालने का और ऐसे लगाने का, सिंपल। अब इसको टेस्ट करेंगे। हाय गाइस, इट्स टेस्टिंग टाइम। सो सारा सेटअप लग चुका है, माइक लग चुका है हेलमेट के अंदर एंड एवरीथिंग। सो राइट नाउ वी आर चेकिंग कि जो हमने इतनी मेहनत करी, इतना खर्चा करा है एक एडाप्टर लेके, फिर उसमें 3.5 का माइक लगा के, क्या वो काम करता है कि नहीं करता। सो राइट नाउ वी आर एट 90। अब 90 पे आवाज़ कैसे आ रही हो तो वीडियो देखने के बाद ही पता लगेगा। अब मैं स्पीड बढ़ा के देखता हूँ कि कैसे आ रही है आवाज़, कि इज इट एक्चुअली अभी भी पट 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 हो रहा है, विंड की नॉइस आ रही है। सो राइट नाउ इट्स 120 एंड 140 लग गई, तो अब पता लग ही जाएगा कि पट पट है कि नहीं है। हाँ, इतने में तो पता लग ही जाएगा। सो आई होप आप मतलब अगर ये इशू रिजॉल्व होता है तो दिस वीडियो इज़ यूजफुल फॉर यू गाइज, एंड इफ़ यू लाइक दिस वीडियो सो प्लीज़ लाइक कर देना, एंड और किसी की हेल्प हो इससे तो उसको शेयर करना, एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। राइट नाउ आई एम ट्राइंग टू मेक गुड कंटेंट, सो स्टे ट्यून्ड एंड टेक केयर। थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइज, टेक केयर, बाय बाय।